भाई साहब, आज की वीडियो में दोबारा से हम लिखने वाले हैं 50 नाम। और सबसे पहला नाम है आसिम। तो आसिम लिखते हैं भाई साहब। भाई साहब, ये रहा तुम लोगों के सामने आसिम। दूसरा नाम था OM। और इस किस्म के तुम लोगों को पता, मैं नाम ज़्यादा जल्दी लिखता हूँ क्योंकि जल्दी लिखे जाते हैं यार, दो लेटर्स वाले। मोहित, अरमान, अरहम, मान या फिर मन। आई थिंक ये मन, पता नहीं यार इसको क्या पढ़ेंगे, ताम या फिर टैम या तम, बट मैंने बना दिया तुम लोगों ने कहा तो। फातिम, कैम या फिर कायम। वैसे ये क्यू से ज़्यादा एक काइट लग रही है, बट यार क्यूट भी तो लग रहा है। प्रेम, भाई साहब प्रेम काड़ा याद आ गया। आशु, रज़ा, रेज़ा, आई डोंट नो, REZ किसी ने कहा था। ये रहा अदीब। और मुझे ये नाम बनाने पे पता नहीं 15 मिनट लग गए यार। इसका बी बहुत मुश्किल था, बट अब बन गया फाइनली। और ये रहा कव्स, काबिर या फिर कबीर। लव, यार इसको वी मानना पड़ेगा तुम लोगों को। S और K। अरसल, भाई केविन। मुझे नहीं पता ये क्या है, कीवी है क्या है ये, KIWI लिखने की एक कोशिश की गई है। PK, यासिर, सिद या सिड आई थिंक। दोस्त, भाई साहब ये नाम पता नहीं किसी ने क्यों लिखवाया, बट दोस्त शायद नाम होता हो भाई। सज सुज, मुझे नहीं पता क्या क्या मतलब है, ये नाम था भाई। हानी, हैनी, हानी, पता नहीं यार। AR, क्या बात है। AS, AB, भाई साहब आए हाय हाय यार, वैसे ये अलग अलग ज़्यादा प्यारे लग रहे हैं, इसलिए ऐसे ही लो भाई स्क्रीनशॉट। A और T कितने क्यूट लग रहे हैं यार भाई, इसका ऐसे लो तुम लोग स्क्रीनशॉट। RJ, ZR, फिदा, FIDA। सुजाल, सजल, सुजल, जैसे भी प्रोनाउंस होता है यार, मुझे वाकई नहीं पता ये कैसे नामों को प्रोनाउंस करते हैं। मुझे अपना पता नहीं कैसे याद हुआ भाई। ये नाम अनूफ या अनु FF, ये ऐसे ही मुझे किसी ने कहा था लिखने को। इनके दरमियान स्पेस थी, पता नहीं इसका क्या रीज़न है, क्या लॉजिक है, बट ये लो भाई। अच्छा यार, मुझे एक नाम का रिक्वेस्ट आई थी लाइव स्ट्रीम में, अनकन। अब मुझे नहीं पता वो ANKUN था या फिर ANKAN। मैंने दोनों बना दिए क्योंकि मेरी गलती थी, तो फिर मैं वही, ऐसे तो नहीं ना तुम लोगों से बेवफाई तो नहीं कर सकता, जोन सा ठीक हो चला लेना। DR, यार ये थोड़ा सा ब्लर क्यों है भाई साहब। DJ, भाई लोगों की रिक्वेस्ट थी ये नाम की, तो भाई यही वजह है फिर। आदि, एडी, जो भी है। अब्बास, भाई यार ये ब्लर क्यों है थोड़ा सा, मुझे समझ नहीं आ रही यार, ये क्या हो रहा है। शायद मुझे ही ब्लर लग रहा है भाई। अब्बास, NSP, पता नहीं मैंने कहीं ये सुना हुआ है यार वैसे। अच्छा DSP, अभी, हाँ ठीक है। अबे, जाया, हसन, टटन टूटन, क्या है मुझे नहीं पता भाई, लेकिन लिख दिया है। शैवी, पूरू, पता नहीं ऐसे ही नाम कुछ लग रहा है, PURU। गाजी। और ये बारी है बोनस नामों की। आप लोगों को पता होगा हमने 3 नाम बोनस में चूज किए थे, तो 50 नाम लिखनी है। पहला था निजार, दूसरा नाम था राधे, और लास्ट आखिरी नाम था HF, जो हमने बोनस में चूज किया था। यार अगर तो तुम लोगों का आज की वीडियो में नाम नहीं आया तो कोई मसला नहीं है यार, आ रहे हैं ना, नाम आते रहेंगे। अब ये वीडियो बहुत लंबी होगी, इसको एडिट भी अभी करना है, बड़ा सर दर्द हो रहा है यार। चैनल को सब्सक्राइब करो।